सर्दियों के मौसम में गला खराब, जुकाम और खांसी ये कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। कई बार आपने देखा होगा कि जब आपका गला खराब होता है तो उसके बाद जो कफ है वो काफ़ी ज़्यादा लिंगर करती है। आप कई मेडिसिन लेते हैं उसके लिए, फिर भी जो कफ है वो ठीक नहीं होती। उस केस में होम्योपैथी में 2 मेडिसिन हैं जिनका काफ़ी अच्छा एक्शन है। पहली मेडिसिन है ब्राइनिया 200 और दूसरी मेडिसिन है जेस्टेशिया मदर टिंचर। अगर आप ये दोनों मेडिसिन लेते हैं तो आपकी जो लिंगरिंग कफ है ये बहुत जल्दी ठीक हो जाती है।